करता है। तो मेरे दोस्त अज़ीज़ हो, हमें जानना है कि हमारा पैदा करने वाला कौन है और कितना ताकतवर है। ये हमें जानना है। वो वाहिद अल्लाह है, अल्लाह, जिसके बराबरी का कोई नहीं, जिसके मुकाबले का कोई नहीं, कोई उस जैसा ताकतवर, कोई बारिश को बरसाने वाला नहीं। दोस्तों, आपको आवाज़ आ रही है? दोस्तों, अगर आप ये आवाज़ सुन रहे हो तो और से सुनो ज़रा, ये आसमान से आवाज़ आ रही है और ये कोई जहाज़ वहाज़ की नहीं है, ये मुझे ऐसा लग रहा है बादलों में से आवाज़ आ रही है।